आज जंगल में जन्माष्टमी का त्योहार था। सभी पक्षियों ने अपने अपने घरों को फूलों से सजाया था। कालू जी, घर का सारा काम तो हो गया है, अब बाजार चलते हैं कान्हा जी का श्रृंगार खरीदने। हाँ चले गोरी, मैं तो कब से इंतजार कर रहा हूँ। फिर कालू गौरी बाजार चले जाते हैं। मम्मा, आज के दिन सब अपने अपने घर रुके हैं और आप काम पर जा रही हो। जाओ, मैं आपसे कभी बात नहीं करूँगा। कुक्कू, गुस्सा करना बंद करो, मैं आज जल्दी आने वाली हूँ। फिर तुम्हें लेकर बाजार जाऊंगी, वहाँ से तुम्हारा जो मन करे वो खरीद लेना। सच मम्मा, आप सच कह रही हो? फिर तो बहुत मजा आएगा। ये मैं बाजार जाऊंगा। कुक्कू खुशी से उछलता हुआ घर से बाहर चला जाता है। जल्दी से जाती हूँ, बस मालकिन से पैसे ही तो लेने हैं, फिर अपने कुक्कू को लेकर बाजार जाऊंगी। रानो चिड़िया ने आज जन्माष्टमी का व्रत रखा था। वो जल्दी जल्दी अपनी मालकिन के घर चली जाती है। मैं आपका ही इंतजार कर रही थी, ये लो अपने पैसे। फिर रानो चिड़िया अपने पैसे गिनती है। मालकिन, ये ले, आपने 2000 रुपए फालतू दे दिए हैं। मैंने कोई रुपए फालतू नहीं दिए, हमारी तरफ से छोटा सा इनाम है, अपने बेटे के लिए कोई तोहफा खरीद लेना। मालकिन, आप तो सचमुच बहुत अच्छी हो। मैं जहाँ पर पहले काम करती थी, उन्होंने तो उधार रुपए देने से भी मना कर दिया और आपने तो खुशी खुशी फालतू दे दिए। भगवान आपका भला करे। अरे बाबा, अब जाओ वरना लेट हो जाओगी और तुम्हारा बेटा फिर से नाराज होगा। रानो चिड़िया वहाँ से निकल जाती है। आज वो बहुत खुश थी। रानो खुशी खुशी में उड़े जा रही थी, तभी उसकी टक्कर एक हवाई मोटर से हो जाती है। बहन जी, आप घबराइए मत, मैं हॉस्पिटल लेकर चलता हूँ आपको। वो हवाई मोटर वाला तो मार के भाग गया। अरे नहीं भैया, बस जरा सी चोट है, मैं घर जाती हूँ। कपड़ा बांधने से खून बहना बंद हो जाएगा। ऐसे कहकर रानो चिड़िया उड़ने की कोशिश करती है, लेकिन उसका पंख तो उठ ही नहीं पाता। उसे बहुत दर्द होता है और वो चीखने लगती है। नहीं नहीं बहन जी, आपके पंख से खून बह रहा है, मैं तो हॉस्पिटल लेकर ही जाऊंगा। फिर वो अनजान पक्षी रानो को हॉस्पिटल ले जाता है, कहीं उसके सारे पैसे इलाज में खर्च ना हो जाएं। डॉक्टर साहिबा, आपकी फीस कितनी हुई? डॉक्टर पर्ची बनाकर रानो को दे देती है। रानो तो पर्ची देखकर घबरा जाती है। 6000 रुपए? मेरे पास तो सिर्फ 5000 है। अब मेरे कुक्कू के लिए कुछ भी नहीं बचेगा। रानो वो सारे रुपए डॉक्टर को दे देती है और दुखी मन से घर जाती है, जहाँ कुक्कू उसका इंतजार कर रहा था। मम्मा, आपको ये चोट कैसे लगी? आप ठीक तो हैं? हाँ बेटा, मैं अब ठीक हूँ, पर आपके लिए 1 रुपया भी नहीं ला पाई। सारे पैसे इसी चोट में खर्च हो गए। मम्मा, कोई बात नहीं, आप सही सलामत घर आई वो ही काफी है। मुझे और कुछ नहीं चाहिए कान्हा जी से। कान्हा जी का नाम लेते ही चिड़िया को याद आता है, मैं शाम को कान्हा जी को भोग कैसे लगाऊंगी? मेरे पास तो कुछ नहीं है। मम्मा, आप रोना बंद करें, कान्हा जी सब ठीक कर देंगे। वो दोनों ऐसे बातें कर रहे थे, तभी वहाँ कुक्कू के दोस्त आ जाते हैं। कुक्कू, हम कब से तेरा इंतजार कर रहे थे, चलो अब बाहर खेलने चलते हैं। नहीं, मेरी मम्मा को चोट आई है, मैं आज कहीं नहीं जाऊंगा। कुक्कू, आप अपने दोस्तों के साथ चले जाइए, मेरे पास क्या करोगे? मैं तो थोड़ी देर सोना चाहती हूँ। फिर कुक्कू वहाँ से चला जाता है। रानो चिड़िया ऐसे झूठ बोलकर कुक्कू को बाहर खेलने भेज देती है, ताकि उसके दोस्तों के साथ उसका थोड़ा बहुत मन लग सके। चलो कुक्कू बुलबुला, मैं आपको अपना घर दिखाता हूँ। मेरे मम्मा पापा ने बहुत अच्छी सजावट की है। सच जग्गू, तुमने तो घर को मंदिर की तरह सजाया है। हाँ ये देखो, पहना के लिए नए कपड़े, मुकुट, माला, बांसुरी सब नए नए लाई है मेरे मम्मा। जग्गू के घर इतना सारा सामान देखकर कुक्कू के मन में लालच आता है। यहाँ तो कितना कुछ है, अपनी मम्मा के लिए यहीं से थोड़ा सा चुरा लेता हूँ, किसी को कुछ पता नहीं चलेगा। फिर कुक्कू अपने दोस्तों से नजरें छिपाकर वो नए कपड़ों की थैली और माखन की मटकी चुरा कर भाग जाता है। गौरी कव्वी उसे घर से निकलते हुए देख लेती है और उसका पीछा करती है। रुक जा कुक्कू के बच्चे, रुक जा, मेरे घर से चोरी करके भागता है, अभी सबक सिखाती हूँ तुझे। गौरी झट से कुक्कू को पकड़ लेती है और उसके गाल पे जोरदार थप्पड़ मारती है। चोरी करते हुए शर्म नहीं आती? तुम्हारी मम्मा क्या मर गई है जो मेरा सामान लेके भाग रहे थे? अच्छा हुआ जो मैंने तुम्हें देख लिया, वरना मैं भोग कैसे लगाती। आंटी जी, मेरी मम्मा ने भी व्रत रखा था और आज उनका हवाई मोटर से एक्सीडेंट हो गया, तो मैंने उन्हीं का व्रत पूरा करवाने के लिए आपके घर से चोरी
की। ये छोट मोट के बहाने बनाना बंद कर और भाग यहाँ से, वरना 2-4 और लगा दूंगी। कुक्कू तो चुपचाप वहाँ से चला जाता है और अपनी मम्मा के पास जाकर रोने लगता है। शाम हो जाती है। सभी पक्षी कान्हा को भोग लगाने के लिए चांद का इंतजार कर रहे थे। वो रहा लूसी जी चांद। चलो कान्हा जी को जन्मदिन की बधाई देते हैं और भोग लगाकर अपना व्रत खोलते हैं। मिट्ठू जी जल्दी से कान्हा जी की थाली लाओ, चांद निकल आया। गौरी, सभी ने कान्हा जी को भोग लगा दिया, अब आप भी जल्दी भोग लगा दें, फिर हमें भी खाना खाना है, बहुत तेज भूख लगी है। परंतु कालू, मैं भोग कैसे लगाऊं? मुझे तो चांद कहीं नहीं दिख रहा। कालू गौरी की यह बात सुनकर हैरान रह जाता है, क्योंकि उसे तो चांद साफ साफ दिख रहा था। गौरी, ये कैसे बातें करती हो? चांद तो सभी को दिखाई देता है। सच कालू, मुझे चांद नहीं दिख रहा, मैं क्या करूं? सच सच बताओ गौरी, तुमने आज क्या गलती की जिससे भगवान श्री कृष्ण तुमसे नाराज हैं? गौरी कभी याद करती है, तभी उसे कुक्कू याद आता है। वो कालू को सब बताती है। तुमने कुक्कू को मारकर बहुत गलत किया। कान्हा जी भी तो स्वयं माखन चुराते थे और तुमने उन्हीं के रूप में आए बच्चे पर जुल्म किया, इसीलिए तुम्हें चांद भी नहीं दिखाई दे रहा। अब मरो भूखी। कालू जी, मुझे भूखा नहीं मरना, अब मैं क्या करूं? जाओ गौरी, कुक्कू से माफी मांगो और जो भी सामान उसने लिया था उसे वापस दे दो। गौरी कभी तुरंत ही कुक्कू के घर जाती है और उससे माफी मांगती है। कुक्कू बेटे, मुझे माफ कर दो और ये सारा सामान तुम ले लो और कान्हा जी को पहना दो। कुक्कू वो सारा सामान देखकर बहुत खुश होता है। रानो गौरी कवि का धन्यवाद कहती है और गौरी तो चांद देखकर बहुत खुश थी, क्योंकि अब उसे चांद साफ साफ दिख रहा था। गौरी बहन, मैं ये सब लाने ही वाली थी, अचानक से मेरे साथ ये हादसा हो गया और मेरे सारे पैसे खर्च हो गए। आपने इस मुश्किल वक्त में हमारी मदद करके बहुत बड़ा उपकार किया है। मैं आपका ये एहसान कभी नहीं भूलूंगी। कोई बात नहीं रानो, आप मेरे साथ चलो और हम दोनों इकट्ठे होकर पूजा करते हैं। मैंने कचौड़ी और हलवा बनाया है, तुम दोनों मेरे घर ही भोजन करें। फिर वह दोनों चांद को पूजकर अपना व्रत खोल लेती हैं और कान्हा जी को प्रणाम कर खुशी खुशी भोजन खाती हैं। प्यारे दोस्तों, आपको हमारी जन्माष्टमी की कहानी कैसी लगी? कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका धन्यवाद।